फ्यूल एफिशिएंट कार लेने का फ़ायदा क्या है? अब दोस्तों, अगर आप ऐसी ट्रैफिक में फंसोगे और अगर आपके पास है V8 इंजन, तो आपका सारा प्रॉफिट जो है, बेसिकली ऊबर इज़ ऑल अबाउट बिजनेस में अगर प्रॉफिट नहीं है तो आप बिजनेस क्यों कर रहे हो ना? तो अगर आपका सारा का सारा गैस में ही पैसा चला गया तो क्या फ़ायदा हुआ अपना टाइम देने का, ड्राइव करने का, ऐसी ट्रैफिक में आने का? और अगर आप घर पे जा रहे हो लॉस लेकर,